दैत्य राजा बलि अपने समय के महान पराक्रमी और दानवीर राजा थे। वे इतने शक्तिशाली थे कि उन्होंने देवताओं को भी परास्त कर स्वर्ग लोक तक पर अपना अधिकार बना लिया था। देवता असहाय होकर भगवान विष्णु की शरण में पहुँचे। तब भगवान ने उन्हें आश्वासन किया और दैत्य राजा बलि का अहंकार को शांत करने हेतु वामन अवतार धारण किया। भगवान एक तेजस्वी बौने ब्राह्मण बालक के रूप ले बलि के यज्ञ में पहुँचे। द्वारपाल ने सूचना दी तो बलि ने स्वयं विनम्रता भाव से बाहर आए और ब्राह्मण बालक का स्वागत करते हुए बोले, हे ब्राह्मण देव, आज्ञा कीजिए, मैं आपकी किस प्रकार सेवा कर सकता हूँ। वामन ने शांत स्वर में उत्तर दिया, राजन, मुझे यज्ञशाला के लिए थोड़ी सी भूमि चाहिए, जितनी में मैं अपने 3 पग से नाप सकूं। राजा बलि हंस पड़े और बोले, आप मुझसे सिर्फ 3 पग भूमि मांग रहे हैं? मैं तो संपूर्ण पृथ्वी, आकाश, स्वर्ग आपको दे सकता हूँ। तब वामन बोले, राजन, मनुष्य कितना भी पाले, उसकी तृषा कभी समाप्त नहीं होती। जो संतोष है वही वास्तव में सुखी है। मुझे केवल 3 पग भूमि चाहिए। बलि ने संकल्प लिया। तभी उनके गुरु शुक्राचार्य ने चेतावनी दी, राजन, ये कोई साधारण बालक नहीं है। मुझे ये एक वैष्णव का ही छल लग रहा है। यदि आप भूमि दान देंगे तो वह सब कुछ छीन जाएगा। लेकिन बलि ने दृढ़ स्वर में कहा, यदि ये सच में भगवान है तो उनके सामने दिया गया वचन मैं कैसे तोड़ सकता हूँ। मैं प्रहलाद का पौत्र हूँ। वचन से पीछे हटना मेरे वंश का अपमान होगा। तभी उन्होंने प्रतिज्ञा कर भूमि दान की। उसी क्षण वामन ने अपने विराट रूप धारण कर लिया। पहले पग में उन्होंने पूरी पृथ्वी नाप ली। दूसरे पग में संपूर्ण स्वर्ग और आकाश समा गया। अब तीसरे पग के लिए कुछ भी शेष नहीं था। भगवान मुस्कुराकर बोले, राजन, तुम्हारे 3 पग का वचन अभी भी पूरा नहीं हुआ। तीसरा पग कहाँ रखूं? दैत्यराज बलि ने हाथ जोड़कर सर झुका दिया और बोले, प्रभु, आप तीसरा पग मेरे शीश पर रख दीजिए। भगवान ने जैसे ही चरण बलि के सर पर रखा, उनका अहंकार मिट गया और उनका हृदय भक्ति से उठ गया। भगवान विष्णु ने प्रसन्न होकर आशीर्वाद दिया, हे बलि, तुम्हारी दानशीलता और सत्यनिष्ठा अद्वितीय है। तुम्हारा नाम मेरे सबसे प्रिय भक्तों में लिया जाएगा। इसी प्रकार दानवीर बलि त्याग, सत्यव्रत के प्रतीक बनकर सदा के लिए अमर हो गए। उम्मीद है आपको ये कहानी पसंद आई होगी। चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। हर हर महादेव। जय श्री हरि विष्णु।